अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वी आर बैक एंड अनदर न्यू व्लॉग। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज का मज़ेदार व्लॉग करते हैं यहीं से स्टार्ट। तो जिस भाई ने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जाके सब्सक्राइब कर रहे हैं, ऑल बेल आइकन पर क्लिक कर दें। तो आज हम अपने आए हुए हैं ज़मीनों में, तो खेतों में, मतलब आज का जो व्लॉग है ना वो सराकी में होने वाला है। तो माशाल्लाह चेक करो रिव्यू। तो मैं पिछले व्लॉग च दसाया मी के मतलब गंदम को 5 तो 10 दिन रह गए, उनके बाद वाल कटाई थी सी कटाई थी गई शुरू। तो अज का व्लॉग बहुत ही मज़ेदार थी वाला है, वही तेरे नाल शेयर करें। तो देखो चेक करो, दूरों को नज़दीक वनते तक मैं लिखे ना, ये जी गंदम है ना हाथ नाल कटाई थी है, मतलब ये सारी हाथ नाल कटाई थी भी है। ऐसे ही अब्दुल्ला आए थे, गिलास ही भान छोड़े सी। ये देखो सारी कणक कढ़ी हम प्रेशर वेंदी थी भाई जा। एक थाला फटा है, थाला फटा है। चलो शुक्र है अल्लाह। गंदम कढ़ीज गई है, हाली है कैकड़ दी कढ़ीज गई है माशाल्लाह। ते हुण मतलब प्रेशर लगसी भाई ढेरी ते ये देखो ये जरा है ना, ये तूड़ी है, तूड़ी पता नहीं तूड़ी तू रिक्शा ही आ गए थे दाने लोड कर दे घर चाहे से।
गट्टू भरे तू दाने भी रक्षा ही आया ये अंदाजा बस काट देंगे कोई टेंशन ना लो कल ही मन बना के त्रेशर ला हुक्म कर दिए ये हुन आपने ई रक्षे चौके माने खुले में यार गट्टू या डून से गट्टू हिन आखन मतलब टाइम आपने को कहनी आपने भरी में ने ते ये घर मेरे बरांडे पड़ रहे साढ़े सो आप बैठा करो हां वेलकम न बेड़ा वाला करो हां ई को ताल फटाफट दूसरा था भरू चा अच्छा ताल भारत को दो चार गट्टू बचते दे था वालो तू जा रखो चलो गट्टू कारगिल जो देखना गट्टू नाल ये थी सिर्फ देखा हां ओ एकदा ई उत्ते कटू थी बिटी सा जी जी तले रखते को गट्टू आवे से अंदर जिक्र रखो गट्टू चलो गट्टू रहन पे हां आओ पढ़ो बस बोल दे पीछा करो और मतलब आखिर ई घेना ना दे दाने जे हैं ना रिक्शे पेने हैं दे मतलब घर मंदे में पलटा दे सू गट्टू ऐसे नहीं से पेंदे दे तू सूरज ही माशाल्लाह फुल ग्रुप ठीक है। बजरी है ना जेरी का क्या हां ओ पंजी दूसरी ही मान रक्षा के दाने घर सटन दे थोड़े जे दाने बच के ए वाला वीडियो चेक कर दे चौसन ठीक है चलो मैं नहीं कहने का तो छोड़ दे दे जिरा है ना तोड़ी व्यक्ति पे भूं ओंदी ढील थी नहीं थी मेरी गाल सुन गए ना तो बिरा सूरज बिल्कुल ग्रुप थी गए दे मतलब मोबाइल दी बैटरी खत्म थी गई दाने जे रहन ना हुने घर शिफ्ट कर देने तूड़ी जेरी है ना ये वेक गई है इंदा सौदा बनेंगे।